दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज हम बात करेंगे बलगम वाली खांसी, कफ वाली खांसी। कफ वाली खांसी में फेफड़ों में खांसते वक्त आवाज़ आती है, दर्द भी होता है छाती में, और बलगम ज़ोर लगाने से भी थोड़ा बहुत निकलता है, नहीं निकल पाता। इससे बुखार भी आ जाता है, सिर दर्द भी हो जाता है, और कई दिन तक ना उपचार किया जाए तो और भयंकर बीमारियां होने का डर रहता है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं निवेदन करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। धन्यवाद। वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले 50 ग्राम सौंठ लीजिए, पीपर 10 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, दालचीनी 10 ग्राम, कायफल 10 ग्राम। घी और खांड की ज़रूरत तब पड़ेगी जब खाने लगेंगे। बनाने की विधि: सबसे पहले सौंठ को कूट लीजिए कुंडी सोटे से अच्छी तरह कूट के रगड़ के और बारीक पाउडर बना लें। फिर उसको कपड़े से छान के किसी बाउल में, किसी डोंगे में रख लें। उसके बाद उसी कुंडी सोटे से कायफल को हल्का कूट लें। उसके बाद काली मिर्च और बाकी चीज़ें धीरे धीरे कूट के मिलाते जाएं और उसको कूटने के बाद अच्छी तरह रगड़ें। रगड़ने से बारीक पाउडर बन जाता है। इस पाउडर को छानने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर वो अदरक वाला सौंठ वाला पाउडर मिला दें और एक बार फिर रगड़ दें ताकि वो अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये पाउडर एक सूखे कंटेनर में भर कर रख लें और खाते वक्त ही इसका यूज़ होगा। अब खाना कैसे है, मात्रा कैसे है? मात्रा 1 चम्मच इस पाउडर की रहेगी। ऐसे करें, छोटे फ्राई पैन या छोटी कढ़ाई में 4 चम्मच घी लें। घी को हल्की आंच पर गरम करें और घी के झाग उठेंगे। उसके बाद उसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा, हल्का लाल सा। उसके बाद उसको उतार लें और उतार कर उस खांड में पहले खांड को 3-4 चम्मच खांड को एक डोंगे में या खाना खाने की कटोरी में डाल लें। उसके अंदर वो पाउडर 1 चम्मच बड़ों के लिए, बच्चों के लिए आधा चम्मच और छोटे बच्चों के लिए 1/4 चम्मच मिलाकर उसके अंदर वो गरम किया हुआ घी तुरंत मिला दें और उसको चम्मच से मिला के ढक दें। ढक के थोड़ा सा ठंडा होने दें। हल्का ठंडा रहे, ना ज़्यादा ठंडा रहे। तो उसको रात को सोने के बाद, खाने के बाद और सोने से पहले उसको चम्मच से खाएं, खाकर सो जाएं। खाते ही पानी नहीं पीना। प्यास लगेगी, एक बार प्यास लगेगी उसमें चाय पी सकते हैं। दूसरी बार प्यास लगे तो पानी पी सकते हैं, क्योंकि तुरंत पानी पीने से बलगम और बढ़ जाता है। ऐसा करने से 4-5 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। अगर 4-5 या 6 दिन में खांसी ठीक ना होए तो डॉक्टर की राय ज़रूर लेनी चाहिए। ये बड़ा ख़तरनाक है खांसी का होना, बलगम का होना। इसमें दूसरी बीमारियां भी हो सकती हैं। अब परहेज़ क्या हैं? ख़ास तौर से नोट करने वाली बात है, परहेज़ में दही, केला, दूध चिकनाई होती है दूध में, दही में खट्टा और चिकनाई होती है, और केला, ये बलगम बहुत बनाते हैं। दूध पीना हुए तो पत्ती डाल के पिएं। दही, छाछ, मट्ठा बिल्कुल ना खाएं। ये बीमारी गर्मी सर्दी में किसी भी मौसम में हो सकती है, सर्दियों में ज़्यादा होती है। तो ऐसा करेंगे तो घरेलू नुस्खे से आप
कफ वाली खांसी से निजात हासिल कर लेंगे। धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।